छोड़िए, लूज, सांस, छोड़िए, सांस, छोड़िए, लूज। मेरा सर्वाइकल में इधर से पेन था, ये मेरी सीटिंग में ये वाला पेन तो पूरा लगभग निकल गया है। और शरीर हल्का भी महसूस हो रहा है पहले के कंपैरिजन में। हाँ, मतलब मैं फर्स्ट टाइम ही आया हूँ और मेरे को इसके बारे में उतना नॉलेज भी नहीं था, लेकिन यहाँ पे आके मेरे को फ़ायदा हुआ है। हेलो फ्रेंड, दिस इज डॉक्टर मैसी एंड इज आवर पेशेंट सफरिंग फ्रॉम बैक पेन। तो हम इनको ट्रीटमेंट देंगे। लूज रखिएगा, लूज। हल्का सा मोबिलाइज कर लेंगे वर्टिब्रा को। डिकम्प्रेस ऑफ लंबर स्पाइन। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, सांस, छोड़िए, सांस, छोड़िए, सांस, छोड़िए। लूज, स्ट्रेट हो जाइए, सीधे ले जाइए, सीधे ले जाइए, सीधे। सर्वाइकल को मैनिपुलेट करना है। लूज, लूज, डिकम्प्रेस, अब हाफ लेटेंगे फॉरवर्ड। थोड़ा सा कर लेंगे। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, बॉडी लूज, वो साइड टर्न करिए, दोनों साइड इसको भी फोल्ड कर लीजिए, उसको सीधा कर लीजिए। ऐसा कर लीजिए। सांस लीजिए, छोड़िए, लूज रखिए बॉडी। ऊपर से होल्ड कर लीजिए। लूज,
लूज रखिए, लूज लूज। थोड़ा सीधा है, लूज रखिए ना। थोड़ा सा आगे चलेंगे, पकड़ लीजिए आप भी से, ऊपर कर लीजिए आप, लेग में छोड़ दीजिए, ठीक है, बॉडी में पकड़ लीजिए, लेग में छोड़ दीजिए, बस। अब थोड़ा वॉक करके देखिए, यूजुअली इनको देखो, अभी थोड़ा कैसा लग रहा है फील? ये गर्दन वाला तो लगभग लगभग पूरा ऑलमोस्ट सही लगता है। अच्छा, एक मिनट सर, आपका नाम? सुजीत कुमार। अच्छा जी। और ट्रीटमेंट कैसा लगा, क्या बोलेंगे आप? ट्रीटमेंट के बारे में बोलूँगी, मेरा सर्वाइकल में इधर से पेन था, ये मेरी सीटिंग में एक सीटिंग में ये वाला पेन तो पूरा लगभग निकल गया है और शरीर हल्का भी महसूस हो रहा है पहले के कंपैरिजन में। अच्छा अच्छा। हाँ तो ट्रीटमेंट जैसे आपको मतलब एक्सेप्शन था वैसे मिला आपको ट्रीटमेंट? अच्छा लगा? हाँ, मतलब मैं फर्स्ट टाइम ही आया हूँ अच्छा। और मेरे को इसके बारे में उतना नॉलेज भी नहीं था, लेकिन यहाँ पे आके मेरे को फ़ायदा हुआ है। अच्छा, कहाँ से आप उसे? मैं बेसिकली तो मैं यहाँ पे सर्विस करता हूँ, जैसे मैं नेटिव प्लेस समस्तीपुर बिहार का हूँ।